क्या आप जानते हैं कि पिछले 100 सालों में दुनिया के कुछ हैरत अंगेज जानवर हमेशा के लिए गायब हो चुके हैं। क्या ये हकीकत आपको हैरान कर देगी? तास्मानी शेर जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है 1936 में नापायद हो चुका है। मुसाफिर कबूतरों के घोल जो कभी आसमानों के ढांचे थे 1914 में खत्म हो चुके हैं। और बाजी डॉल्फिन जो चीन की नदियों में तैरती थी 2006 में हमेशा के लिए गुम हो गई। लेकिन क्या हम बाकी जानवरों को बचा सकते हैं? हमें अपनी जमीन के अनमोल जानवरों की हिफाजत करनी चाहिए, वरना ये खूबसूरती हमेशा के लिए खो जाएगी।